जय जगन्नाथ सांग मैंने केमती अच्छा समस्ते सब भल अच्छा तो सका उठू उठू आग टिके डालचीनी आ गरम पानी माने डालचीनी टाक पानी फुटे पी नहीं ये सब रोषेबास होता तो रोषेबास सारिकी आम खाया बस पड़ो खाइबार आज थी भात डालमा भजा आ शाग भजा और खट्टा पानी ना कौन चलो कि आम साइड घर देते पोड़पिठा हो तापर ये संध्यारे टिके चाउमिन खाई चाउमिन खाई प्रकृतिर सौंदर्य को अनुभव कला भितर इच्छा है कहीं टिके मार्केट आड़े बुली आसती मार्केट को जाकि दुटा तरभुज आणिलु हेले आम भाग्य एत खराब दीटाक तरभुज ही नष्ट फास्ट तो छोटा को काटिली छोटा नष्ट तापर भाविलु बटा कटी हेले बटा भी नष्ट तो एमती मो दिन देखा नेक्स्ट वीडियो रे।